الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى لا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح أن لا تكتبوها واشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ آیت نمبر جو ہے 282 ہماری آدھی ہو چکی تھی آدھی باقی تھی آیت دین جو قرآن پاک کی سب سے بڑی آیت ہے ایک آیت ہم نے نصف حصہ گزشتہ اتوار میں بیان کیا تھا اور اس میں لین دین یعنی قرض کے لین دین کے تعلق سے اور اس پر گواہ بنانے کے تعلق سے لکھ لینے کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب احکامات بیان فرمائے تھے یہ تمام چیزیں مستحبات میں سے ہیں واجب نہیں ہیں یعنی آپ کاروبار کریں لین دین کریں تو لکھنا آپ پر واجب نہیں کہ نہیں لکھا تو گنہگار ہوئے ایسا معاملہ نہیں ہے مستحب ہے اچھی بات ہے اور یہ اچھی بات اس لیے ہے کہ آپ کے درمیان لڑائی جھگڑا نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ احکامات آپ کو اس لیے بیان فرمائے اب اللہ نے گواہ بنانے کا حکم دیا تو ہم گواہ بنائیں گے دو مرد یا دو مرد نہ ہوں تو ایک مرد دو عورتیں اب آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ان گواہوں سے ارشاد فرماتا ہے وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ اِذَا مَا دُعُوا اور گواہ جو ہیں وہ انکار نہ کریں جب انہیں بلایا جائے گواہوں کو جب بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں میں نہیں آتا ایسا نہ کریں اب یہاں دو صورت ہیں دو مسئلے کی دو صورتیں ہیں بلانا کب بلانا دو جگہوں پر بلایا جا سکتا ہے ایک تو یہ کہ بندہ پہلے سے گواہ ہے اور گواہی دینے کے لیے بلایا گیا تو انکار نہ کرے اور ایک یہ کہ معاملہ ہو رہا ہے ہم نے کہا بھائی تو گواہ بن جا تو کہا میں نہیں بنتا دونوں جگہوں پر ایک تو گواہی کے لیے اگر بلایا جائے کہ بھائی تو گواہ بن جا تو انکار نہ کرے اور دوسری صورت یہ کہ گواہ بنا ہوا ہے اب گواہی کی ضرورت پڑی جب اور ہم بلا رہے ہیں کہ بھائی تو آ جا گواہی دے دے کہا بھی میں نہیں آتا مجھے نہیں دینی مجھے اس معاملے میں نہیں پڑھنا وغیرہ وغیرہ اس طرح کی باتیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ گواہ جو ہیں وہ انکار نہ کریں اِذَا مَا دُعُوا جب انہیں بلایا جائے یعنی جب بلایا جائے تو آ جائیں حاضر ہو جائیں اب یہ گواہی جو ہیں دینے کے لیے جب بلائیں گے نا تو ان کا جو خرچ ہوگا آنے جانے کا آپ سورت سے کسی گواہ کو بھروس سے بروڑا امداد سے کہیں سے بلا رہے ہیں گواہ کو تو اس کا خرچ پھر آپ کو دینا پڑے گا جو بلائے گا اسے خرچ دینا پڑے گا وہ گواہی دینے کے لیے آئے گا اب یعنی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے مثال کے طور پر یہاں سے کورٹ میں رہتا بندہ اسٹیشن پہ ہے یا رنگون نگر میں ہے یا ادھر گھیلکھڑی میں ہے اور آپ کو کورٹ لے جانا ہے تب بھی تو رکشہ کا کرایہ تو لگے گا نا فری میں تو رکشہ کا کرایہ دے دیں یہاں سے لے جا رہے ہیں تو اور پھر اب یہ کہ اس کے علاوہ تو گواہی پر کوئی یعنی اجرت لینے کی بات نہیں ہے بھائی گواہی دے دی یا آنے جانے کا جو خرچ تھا وہ لے لیا لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صبح سے بیٹھے ہیں شام ہو گئی پورا دن بندے کا برباد ہوا تو وہ بندہ دکان چلاتا تھا کاروبار کرتا تھا یا نوکری کرتا تھا یا رکشہ جو بھی کام کرتا تھا اس کا وہ پورا دن جو ہے نقصان گیا تو پھر یہ گواہ اس نقصانی کو مانگ سکتا ہے بھلا میرا نقصان ہوا اس دن کا تو یہ یعنی معاملات ہیں ٹھیک ٹھاک اچھا ویسے یعنی کسی اور وجہ سے انکار نہیں کر سکتا لیکن اگر بیمار ہے تو وہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یا میں بیمار ہوں ابھی نہیں آ سکتا نیکسٹ ڈیٹ میں آ جائے گا اگلی تاریخ پر آ جائے گا ہو سکتا ہے یہ معاملہ ہو سکتا ہے آج نہیں کل آ جاؤں گا یا کسی کام میں پھنسا ہوا ہے نہیں آ سکتا تو اس طرح کہ اگر کوئی عذر ہو کوئی یعنی اس کے پاس کوئی عذر ہو تو وہ انکار کر سکتا ہے اسی طرح سے حج کے لیے جا رہا ہے بندہ ہے نا اور اس کی مثال کے طور پر 10 تاریخ کو فلائٹ ہے نا اور اس کو 12 کو حاضر ہونا ہے گواہی دینے کے لیے تو وہ حج کینسل کر دے کہ نہیں حج میں اب کینسل مجھے گواہی دینے کے لیے جانا ہے کہتا نہیں حج کرنے جا تو وہ حج فرض ہے اس کے لیے جا یہاں تو پھر گواہی دے دی جائے گی وہ تھوڑا انتظار کر لیں گے تو یعنی اگر وہ اس کے پاس کوئی عذر نہ ہو اور بلا وجہ انکار نہ کریں اگر گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ حاضر ہو جائے تو اسی کو رب نے فرمایا کہ جب بلایا جائے تو پھر گواہ جو ہے وہ انکار نہ کریں گواہی دے دیں اب ایک اور بات یہ کہ گواہی دینے میں کچھ مسائل ہیں ویسے تو یعنی کہ ہر جگہ گواہی دینی چاہیے
लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं कि जिनमें गवाही न देना बेहतर है, जैसे मिसाल के तौर पर ज़िना, किसी ने यानी कि किसी को ज़िना करते हुए, बदकारी करते हुए देखा, लड़का लड़की आपस में ज़िना कर रहे थे, देख लिया बंदे ने, तो ये खुद ही बंदा पहुंच जाए कि हाँ मैंने देखा, मैं गवाही दूंगा, तो कहते ऐसा न करे। या ये कि यानी कि इसे यानी गवाह बनाएगा, भाई नजरू तूने देखा था ना, चल तू गवाह ही दे, तो कह भाई नहीं मैं नहीं देता, मुझे मैंने नहीं देखा, यानी इस तरह की बात वो कर सकता है कि मैं नहीं देता। क्यों? कहते हैं कि यहाँ गवाही ना देकर उसके उस बुरे काम को छुपाना ये हम पर लाजिम और ज़रूरी है, ये हम पर ज़रूरी है, इसलिए कि वो उसका गुनाह का जो काम है आज अगर आप दुनिया में उसे छुपाएंगे तो वो सत्तारुल अयूब कल क़यामत में आपके सारे अयूब की पर्दापोशी फरमाएगा। और अगर आज आपने उसके इस ऐब को, ये गुनाह तो बड़ा ऐब है ना, जिना बहुत बड़ा ऐब है, अगर आपने इसके ऐब को, कोई नहीं जानता है लेकिन आप एक दूसरे से मिल मिल कर करें, तुम्हें पता चला रियाज भाई, तुम्हें पता चला फना तो फना के साथ ऐसा कर रहा था, अफरोज भाई तुम्हें पता चला, होता है, आप घूम फिर कर आप यहाँ उसकी बेइज्जती या उसके ऐब खोल रहे हैं, कल क़यामत में अल्लाह गिन गिन कर और चुन चुन कर तुम्हारा ऐब खोलेगा, चुन चुन कर। तो यानी अब यहाँ बहुत बड़ी बात आ जाती है, क्या बड़ी बात है, यहाँ तो आपने 10 15 20 25 50 100 आदमी को बताया, कल क़यामत में अरबों खरबों की तादाद के सामने तुम्हारे अयूब खुल जाएंगे, अल्लाह अरबों खरबों के सामने तुम्हें खोल कर रख देगा कि बंदे तूने ये किया था। हिसाब का जो तरीका है ना, दो टाइप के हिसाब होंगे, बंदों के हिसाब दो तरह के होंगे, एक वो बंदा कि जो यहाँ दूसरों के ऐब खोलता था, अरे वो तो ऐसा करता है, वो तो वैसा करता है, यहाँ ऐब खोलता है, तो कल क़यामत में अल्लाह उसके ऐब खोलेगा, तो वहाँ हिसाब किताब जो होगा ना, अल्लाह ताला बिल्कुल ऐलानिया हिसाब फरमाएगा, हाँ बंदे आ जा, यानी पूरा मैदान महशर में आवाज़ गूंजेगी, है बंदे आ जा, सारे सुन रहे होंगे, रब फरमाएगा बता तूने क्या किया। अब वो पेश करेगा तो जाहिर सी बात है उसके नामे आमाल में जो कुछ गुनाह होंगे, रब फरमाएगा तूने ये किया था, सारा पूरे महशर में जितने होंगे सब सुनेंगे, वो कहेगा हाँ सबसे अच्छा बंदे ने ये भी किया था, अच्छा ये भी किया, सबके सामने पोल खुल जाएगी, है ना, दुनिया में तो बड़ा अच्छा घुमा फिरता था, यानी घूमता फिरता था, और यहाँ पता चला कि अच्छा इसने तो ये काम किए, अच्छा ऐसे ऐसे काम किए, खुल जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर अगर उसने बंदों की पर्दापोशी की तो कल क़यामत में अल्लाह पर्दापोशी फरमाएगा, तो हिसाब किताब कैसा होगा, उसके हाथ में दिया जाएगा, बंदा देख चल पड़, वो बंदा देख कर देखेगा यार ये गुनाह किया ना, ये क्या, वो अंदर अंदर की बात हो जाएगी, वो सब देखते रह जाएंगे कि क्या हो रहा है, यानी हिसाब चल रहा है, कुछ हो रहा है, हिसाब किताब चल रहा है, पता नहीं चल रहा है कि यहाँ इसकी हालत ख़राब की जा रही है या फिर इसके यानी कि बहुत अच्छे आमाल हैं या बुरे आमाल, किसी को पता ही नहीं चल रहा है, अच्छे आमाल हैं या बुरे आमाल पता ही नहीं है, उसका हिसाब अल्लाह ताला फरमाएगा, ठीक है वैसे तो आमा यानी कि गुनाहों का पलड़ा भारी है, लेकिन तेरी ये नेकी है ना, इसकी वजह से मैंने सारे गुनाह माफ़ किए, जा जन्नत में जा। अब ये बंदा चला जन्नत में, ये जितने महशर वाले अहले महशर हैं ना, वो सोचेंगे बड़ा नेकोकार था, बड़ा नेक आदमी था, चला जन्नत में, हिसाब हो गया, जन्नती आदमी था ये, तो उसके गुनाह को छुपा दिया गया, पता ही नहीं चला। तो कहने का मकसद यह है कि ये यानी कि इस गवाही को अगर हम छुपाएं और गवाही ना दें तो ये बेहतर है, ये बेहतर है। अलबत्ता चोरी किसी ने की, चोरी की, तो अब हालांकि हमारे यहाँ तो इस्लामी हुकूमत नहीं है कि हाथ काटे जाए, यानी चोर का एक हाथ इतना काट दिया जाता है अगर वो चोरी करे, और वो चोरी भी यानी ये ना हो कि एक दो रुपये की चोरी, 10 दिरहम से ज़्यादा की चोरी हो, तो 10 दिरहम या उससे ज़्यादा की चोरी में हाथ काट दिया जाता है, तो इतना हाथ कटेगा उसका, ठीक है पहली मरतबा में। तो अब ये जो हाथ इसका कटना है, अगर चोरी साबित हो गई तो, चोरी साबित हुई तो कहते हैं कि अगर बंदे ने कोई चीज़ चोरी की आपको पता है, आप कहो कि नहीं यार उसका हाथ कट जाएगा, चलो यार नहीं बताता हूँ, कहते नहीं यहाँ गवाही देना ज़रूरी है, इसलिए कि उसका माल चोरी भी तो हुआ है, उसका तो हक मारा जाएगा, अगर आप गवाही ना दोगे तो गवाही दो, लेकिन ये गवाही ना दो कि इसने चोरी की थी, हाँ ना इसने माल लिया था चोरी नहीं किया था, ये गवाही दो। कहते चोरी सा यानी चोरी का आपने उस पर गवाही नहीं दी, सिर्फ माल लेने की गवाही दी, तो माल दिलवा दिया जाएगा लेकिन चोरी की वजह से हाथ नहीं काटा जाएगा, भाई लिया था, चोरी का आपने जिक्र नहीं, तो ये गवाही देना ज़रूर। तो जहाँ भी अगर दूसरों के हुकूक मारे जाते हों, दूसरों के हुकूक अगर ख़त्म किए जा रहे हों, अगर हम गवाही नहीं दें, हमको पता है और हमने गवाही नहीं दी या हमने नहीं बोला और दूसरे का हक मारा जाएगा, तो फिर वहाँ हमें गवाही देना ज़रूरी, अगर हम गवाही नहीं देंगे तो गुनहगार होंगे। लेकिन अगर किसी का हक मारा नहीं जाता,
किसी का हक नहीं मारा जाता, और हम गवाही न दें तो अच्छी बात हो, किसी का भला हो जाता हो तो फिर हमें गवाही न देने में अच्छी बात है, फिर ये अच्छा है। तो इसी तरह से यानी कि हुकूक शरईया होते हैं, जो हुकूक शरई मिसाल के तौर पर रमज़ान का चांद नज़र आना या ईदुल्फ़ितर का चांद। अच्छा, यहाँ जो है वला या अबश शहदा इज़ा मा दुऊ, जब बुलाया जाए तो गवाही, ये नहीं कि आपको बुलाया ही नहीं कि आप जा जाकर गवाहियाँ दे रहे हैं, भाई मैं गवाही देता हूँ कि इसने ही मामला किया, भाई तुझे अभी बुलाया नहीं है, जब बुलाएँगे तो तब की बात है। तो जब बुलाया जाए तभी गवाही देनी है, ना बुलाया जाए आपको गवाही देने की ज़रूरत नहीं है, सिवाय इसके कि जब किसी का हक मारा जाता हो तो फिर बगैर बुलाए भी आप गवाही दे सकते हैं। दूसरा ये कि रमजान का चांद और ईद का चांद, इन चांद की गवाही को भी बगैर बुलाए आपको गवाही देनी है, यानी आपने चांद देख लिया तो अब आप पर लाजिम और ज़रूरी है कि आप गवाही दें, जाकर खुद, आपको बुलाया ना जाए तब भी खुद जाकर दें कि भाई मैं गवाही देता हूँ कि मैंने चांद देखा है। तो ये गवाही, अब इन गवाहियों से छोटे बच्चे हैं, नाबालिग बच्चे, इसी तरह से पागल हैं या फासिक व फाजिर जिनकी गवाहियाँ कबूल नहीं की जाती, ऐसे लोग खारिज हैं, वो सब निकाल दिए गए, वो उनके लिए ज़रूरी नहीं है। लेकिन जिनकी गवाही काबिल कबूल होती है, जो यानी कि बड़े हैं या जो पागल नहीं है, बच्चे नहीं हैं, तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो अपनी गवाही पेश करें, और जब इन मामलात की गवाही हो तो फिर ये गवाही देना अच्छी बात है, ताकि लोगों के झगड़ों में मामला सुलझ जाए और झगड़े ना हों। तो अगर कारोबार यानी लेन देन का मामला है तो गवाहों को चाहिए कि वो इनकार ना करें, यानी गवाही के लिए हाजिर हो जाए। इसी तरह से तलाक़ का मामला हो, बहुत से ऐसे मामलात हैं कि जिसमें एक तो पहली बात यह कि गवाही के लिए देखा होना चाहिए ना, हमने देखा कोई चीज़ तब तो हम गवाही देते हैं, लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जिसमें बगैर देखे गवाही दी जाती है और कबूल भी होती है, उसमें से एक है निकाह का मामला, तलाक़ का मामला, निकाह का, तलाक़ का, इस तरह के मामले, वक्फ़ का मामला, इस तरह के मामलात हैं। मिसाल के तौर पर ये मस्जिद है, आप में से एक भी ऐसा नहीं, हम में से, हम सब में से, बल्कि इस पूरी बस्ती में से शायद कोई ऐसा ना हो कि जिसने इस मस्जिद को वक्फ़ होते हुए देखा हो, वो पहला बंदा जिसने इस मस्जिद को तामीर किया और वक्फ़ किया, शायद कोई ना हो कि जिसने देखा हो, है ना, हम में से कोई भी ऐसा बंदा नहीं है कि जिसने उसे देखा है वक्फ़ करते हुए कि भाई मैंने ये मस्जिद वक्फ़ की बनाकर, भाई एक बंदे ने बनाई थी बॉम्बे की, वो पार्टी थी और उसने इस मस्जिद को तामीर करवाया था, वो छोटी सी मस्जिद थी, तो ये मस्जिद वगैरह जो है ये बनी और इसे वक्फ़ किया गया, ये किसी ने नहीं देखा, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं दावे के साथ कि ये मस्जिद वक्फ़ है, हम सब कहते हैं गवाही दे सकते हैं। इसी तरह से हम अपने माँ बाप की बात कर लें या आस पड़ोस में जो मियाँ बीवी रहते हैं, है ना, दूसरों के माँ बाप, उनकी बात कर लें, तो अगर आपसे किसी ने पूछ लिया कि भाई आप बता सकते हो कि ये दोनों मियाँ बीवी, तो आप क्या कहोगे, हाँ बिल्कुल है, हालांकि आप पैदा भी नहीं हुए थे जब इनकी शादी हुई थी, तो गवाही कैसे दे रहे हो। कहते हैं इन मामलात में जो मशहूर व मारूफ हैं वो गवाही दी जा सकती है, ये मशहूर मारूफ़ चीज़ें हैं, इसमें देखने की ज़रूरत नहीं है, इसमें तो बस मालूम होना, उर्फ में मशहूर होना, लोगों के दरमियान मशहूर होना काफ़ी है कि भाई ये मियाँ बीवी है, आज तक रहते आ रहे हैं, अब निकाह किया या नहीं किया वो हमें नहीं पता, लेकिन रह रहे हैं हम गवाही दे सकते हैं कि ये दोनों मियाँ बीवी है, ये इसका बेटा है, ये इनकी औलाद है, हम गवाही दे सकते हैं। क्यों? इसलिए कि यही लोगों में मशहूर है, हम अंदर की बात तो देखने नहीं गए, फतवा ज़ाहिर पर लगता है, तो अंदर की बात तो अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या है, लेकिन हम गवाही इस बात की दे सकते हैं कि हाँ भाई ये जो है इसकी औलाद है। इसी तरह से बहुत से लोग होते हैं ना, किसी को भी हरामी कह देते हैं, है ना, हालांकि अरबी में तो हरामी चोर को कहते हैं, वहाँ तो कोई मसला ही नहीं है, वहाँ अगर कोई या हरामी तो मतलब है कि चोर, ये मतलब हुआ, है ना, लेकिन हमारी जो लैंग्वेज है, हमारे यहाँ हरामी कहते हैं नाजायज़ औलाद को, नाजायज़ औलाद को हरामी कहते हैं। अब अगर किसी ने किसी से कहा कि तू तो हरामी है, तो इस पर लाजिम है कि चार गवाह पेश करे कि इसकी माँ ने जिना किया था और उससे ये पैदा हुआ, चार गवाह पेश करे, अगर पेश न कर सका, वैसे इस्लामी हुकूमत नहीं है इसलिए बच जाएगा, वरना तो फिर उस पर हद जारी होती है, उसे कोड़े मारे, 80 कोड़े मारे जाते, 80 कोड़े उसे मारे जाते अगर किसी ने किसी को कहा कि ये तो हरामी है, कहते साबित कर, चार गवाह पेश करके वो हरामी है, उसकी माँ ने जिना किया, अगर न कर सका इस्लामी शरीयत में उसे 80 कोड़े मारे जाएंगे, 80 कोड़े, और सिर्फ 80 कोड़े मारकर ख़त्म नहीं मामला, उसकी फिर यानी कि कभी भी उसकी गवाही कबूल नहीं की जाएगी, वो मर्दूदुश्शहादा है, कुरान कहता है, कुरान में ये हुक्म है कि फिर वो बंदा मर्दूदुश्शहादा, उसकी गवाही कभी कबूल नहीं की जाएगी, वो मर्दूद हो गया, उसकी गवाही रद्द हो गई, अब वो कभी कभी किसी मामले में अगर वो गवाही देता है कहेंगे तू तो हद्दे कज़फ़ वाला है, यानी तू तो मर्दूदुश्शहादा है, तेरी गवाही काबिल कबूल, नीचे निकल, कितनी भी बड़ी दाढ़ी लटका कर घूमता और कैसा भी हो,
कैसा भी हो, लेकिन वो मर्दूदुश शहादा हो गया, उसकी गवाही रद्द कर दी जाएगी, अब वो कहीं काबिल कबूल नहीं है। तो ये बड़े अहम मसाइल हैं और शरीयत इस्लामिया में ये बड़ी यानी कि अहमियत रखते हैं, लेकिन हमें इसकी कोई परवाह नहीं होती। हम कुछ भी कह देते हैं, किसी के बारे में कुछ भी कह देते हैं। हमें बोलने से पहले बहुत कुछ सोचना चाहिए कि शरीयत का इस पर हम पर फिर क्या असर और क्या हुक्म आएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि यानी गवाही से इनकार न करें। वला तसअमू अन तक्तुबुहु सगीरन औ कबीरन इला अजली, वला तसअमू, कहते हैं कि और तुम्हें यानी तुम्हारा दिल तंग नहीं होना चाहिए, तुम पर भारी और बोझ नहीं होना चाहिए, है ना, तुम्हारे लिए जो है ये यानी बोझ और भारीपन नहीं होना चाहिए कि अन तक्तुबुहु, क्या तुम उसे लिख लो, ये तुम्हारे लिए भारी बात नहीं होनी चाहिए, या तुम्हारा दिल तैयार क्या लिखते रहना, क्या लिखना, कहते तुम्हें अपना दिल छोटा नहीं करना चाहिए, या ये कि तुम्हें भारी नहीं पड़ना चाहिए। हम कहते ना यार बहुत भारी पड़ता है ये काम, तो बड़ा भारी, कहते तुम्हें भारी ना पड़े ये बात कि तुम इससे लिख लो, चाहे छोटा सा मामला हो या बड़ा मामला हो, छोटा मामला हो या बड़ा मामला हो, इला अजली ही उसकी मुद्दत तक, जो भी मियाद है, मुद्दत है कि 6 महीना, साल, 2 साल, 5 साल में वो वापस करेगा, कहते लिख लिया करें, इसलिए कि आदमी कब पलट जाए उसका कोई भरोसा नहीं, तो लिखा हुआ होगा तो फिर कभी पलट नहीं सकेगा। कहते ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाह, अब ये सब ये लिखना, गवाह बनाना, कहते इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके क्या फ़ायदे, कहते इसका फ़ायदा ये है कि ज़ालिकुम अक़सतु इंदल्लाह, ये तमाम चीज़ें अल्लाह के यहाँ ज़्यादा इंसाफ़ वाली है, ज़्यादा इंसाफ़ वाली, इसमें इंसाफ़ होगा। वह अक़वामुल शहादा, और गवाही देने के लिए ये बड़ी सीधी और दुरुस्त बात है, अक़वामुल शहादा, गवाही देने के लिए बड़ी दुरुस्त बात है, यानी आपको गवाही देने की बात आई, आप पहुँचे, भाई क्या गवाही देनी है, भाई तूने ये इस बात पर तू गवाह है, देखिए लिखा हुआ है ना, इस बात पर तू गवाह है, हाँ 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 सही बात है, आपने गवाही दे दी, तो कहते हैं ये गवाही देने के लिए भी बड़ी सीधी बात है कि लिखा हुआ भी है, गवाह तो बने थे, लिखा हुआ भी मौजूद है, कुछ भूलना भालना है नहीं, भाई लिखा हुआ भी है और तुम दोनों इस पर गवाह भी थे। साइन कराना ज़रूरी नहीं है, दस्तखत करवाना ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन करवा लें तो अच्छी बात है, करवा लें तो अच्छी बात है कि फिर वो पलटी ना मार जाए, तो अच्छी बात है कि दस्तखत करवा लिए जाएँ। कहते हैं कि ये गवाही के लिए ज़्यादा अच्छी और दुरुस्त बात है। वह अदना अल्लाह तरताबू, और इस बात के ज़्यादा करीब है, अदना ज़्यादा करीब है अल्लाह तरताबू कि तुम्हें कोई शक व शुभा ना हो, कोई वहम ना हो जाए, कोई शक ना हो जाए कि यार ऐसा हुआ था या नहीं हुआ था, क्या था, क्या मामला था, क्या, कहते शक वहम वगैरह ना हो जाए, लिखा हुआ मौजूद है, आपको फिर से याद आ जाएगा कि हाँ भाई ये मामला हुआ था। कहते इल्ला अन तकुन तिजारतन हाज़िरतन तुदीरूनहा बैनकुम, मगर ये कि तुम नकद तिजारत करो, तिजारतन हाज़िरतन, तुम नकद तिजारत करो, एन नकद लेन देन, पैसा दिया, सामान लिया। कहते इसमें रब फरमाता तुदीरू नहा बैनकुम, जिससे तुम आपस में हेर फेर करते हो, लेन देन करते हो। कहते हैं फलैसा अलैकुम जुनाहुन अल्ला तक्तुबुहा, तो तुम पर कोई हर्ज नहीं कि तुम ना लिखो, इस पर तुम्हें कोई हर्ज नहीं कि तुम ना लिखो। भाई मैं गया और जाके मैंने एक बिस्किट का पैकेट ख़रीदा कि भाई लाओ पार्ले जी लाओ या क्रैक जैक लाओ, ये जो भी मोनोकोला मैंने लिया, और फिर पैसे दिए तो कह भाई लिख लो, गवाह बना लो, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, या तो बिल्कुल नकद मामला हो रहा है, लाइव मामला हो रहा है कि मैंने पैसा दिया और सामान लिया। अच्छा, सामान लेने देने में और पैसा देने में पहले पैसा दिया जाएगा फिर सामान लिया जाएगा, ये शरीयत का उसूल है। सामान पहले यानी कि पैसा दिया जाए दुकानदार को, तब जाकर वो सामान देगा। वैसे होता भी ऐसा ही है, अक्सर ऐसा होता है, बाय चांस कभी ऐसा हो जाए इसके खिलाफ होता हो। देखिए मैं आपको बताऊं, एक तो ये होता है कि बंदा गया और जाने के बाद वो सामान जो है ना वो देख रहा था, भाई ये हाँ चलो ठीक है ये एक दे दो, अब उसने रख दिया ये एक चाहिए, और दूसरा सब देख रहा फिर ये दूसरा हाँ ये पसंद है ये एक दे दो, ठीक है दो तीन चीज़ें या एक चीज़ ली, कहे भाई ये ले रहा हूँ। अब यानी जो विमल जैसी चीज़ें होती ना, इसमें शायद ऐसा हो सकता हो कि वो लिया और पहले रख लिया फिर पैसा दिया। हालांकि मैंने तो अभी तक मेरा अंदाज़ा जहाँ तक है कि लोग जाते हैं और वो यूँ करते हैं कि भाई ये 10 रुपया दे रहे हैं कि भाई दो विमल दो मिसाल के तौर पर, या भाई एक पार्ले जी दो, यूँ पैसा दे रहे होते हैं। अब ये और बात है कि वो पहले पार्ले जी निकाल कर देता है, पैसा बाद में लेता है, वो अलग बात है, लेकिन पैसा पहले दिया जाएगा, सामान पर कब्ज़ा बाद में किया जाएगा, सामान पर कब्ज़ा बाद में। तो अब ये हमने दो तीन चीज़ें ले ली, अब उसके बाद फिर वो दुकानदार भाई हो गया, हिसाब किया भाई इतना रुपया तो आपने निकाल कर दिया, तो उसने थैली में भरकर आपको दिया, तो पैसा पहले दिया जाता है सामान बाद में, ये मामलात हैं। लेकिन जहाँ यानी कि लेन देन का मामला हो, उधार का मामला हो,
तो उस सूरत में पहले लिखा जाए, यानी कि मामला जो होगा पहले लिख लिया जाएगा, उसके बाद फिर मामला किया जाएगा। या आपस में यानी कि दो लोग मामला कर रहे हैं, लेन देन कर रहे हैं, तो उसमें जब गवाह बनाने हों तो उस सूरत में दोनों गवाहों का सामने मौजूद होना ज़रूरी है। अच्छा, एक बात ये कि आज यानी ये रब ने फरमा कि आमने सामने की लेन देन हो तो लिखना यानी ज़रूरी नहीं है, अगर न लिखो तो कोई गुनाह नहीं, लेकिन फिर भी लिख लेना अच्छी बात है। आगे अल्लाह ताला फरमाता है कि व अशहिदु इज़ा तबायअतुम, और तुम गवाह बना लो जब भी खरीदो फरोख्त करो, जब भी लेन देन करो तो गवाह बना लिया करो। हज़रत इब्राहिम नखई जो ताबईन में से हैं, इमाम आज़म के उस्ताद के उस्ताद हैं, इमाम आज़म अबू हनीफा के उस्ताद यानी इमाम आज़म की 80 में विलादत, 150 में वफ़ात, ये उससे भी पहले के हैं, वो फरमाते हैं कि सब्जियां भी खरीदो ना तो गवाह बना लिया करो, मामला गवाह बना लिया करो। हालांकि उसमें उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मिसाल के तौर पर हम मोबाइल लेते हैं, पैसा फ़ौरन देते हैं, तब भी हम बिल बनवाते हैं या लिखवा लेते हैं, कुछ तो मामला करना इसमें यानी जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं अशहिदु इज़ा तबायअतुम, जब भी तुम खरीदो फरोख करो गवाह बना लिया करो। इसमें क्या होगा कि अगर कोई फॉल्ट आया, पर पहले के ज़माने में तो ये था कि ऐप निकला ना कोई, अगर फॉल्ट आया आप गए वापस, भाई इसमें तो फॉल्ट, हाँ कोई बात नहीं लाओ, फौरन उसे चेंज कर दिया जाता था उसे। लेकिन अब क्या होने लगा कि भाई है भाई तुम्हारे पास बिल है, दुकान का बिल, यानी उस आदमी पहचानता है कि ये अभी यानी कल मेरे पास से ले गया था, मैं दुकानदार हूँ, मैं पहचानता हूँ कि भाई ये आकिब भाई कल मेरे पास से ले गए थे मोबाइल, हाँ मैंने बिल नहीं बनाया था, वो ऐसे ही भाई चलो ले गए। अब ये जब कल लेकर आया कि फॉल्ट आया, तो मैंने कहा भाई लाओ बिल लाओ, बिल तो नहीं है, तो कर बिल के बगैर तो नहीं है, यानी मैंने शायद हो सकता है मैंने बिल बना कर दिया हो, तो मैं बिल मांगता हूँ बिल लाओ, और कहते बिल नहीं तो कहते फिर कुछ नहीं हो सकता, फिर कुछ नहीं हो सकता। और बंदा कह रहा है या बिल गुम हो गया या कहीं रख दिया पता नहीं या दिया नहीं, जो भी हुआ, लेकिन ये कि बिल के बगैर तो फिर मामला गड़बड़ हो जाता है। तो कहते हैं कि मामला इसलिए यहाँ भी गवाह बना लेने चाहिए, अगर लाइव यानी कि खरीदो फरोख्त हो रही हो, छोटी मोटी नहीं, लेकिन जब जैसे ज़मीन की है, बाग की है, या गाड़ी मकान दुकान, इस तरह की जो चीज़ें हैं उसमें हमें गवाह बना लेने चाहिए। कहते वला युज़ार कातिबुन वला शहीदुन, न कातिब को नुकसान पहुंचाया जाए और न ही गवाह को पहुंचाया जाए, यानी जो लिखने वाला है उसे भी नुकसान मत पहुंचाओ और जो गवाह बने उसे भी नुकसान न पहुंचाओ, या ये कि लिखने वाला भी नुकसान न पहुंचाए और गवाह बनने वाला भी नुकसान न पहुंचाए, दोनों माना हो सकते हैं। अब ये यानी कि कैसे नुकसान पहुंचाते हैं, मिसाल के तौर पर ये कि कातिब को नुकसान यानी गवाह और लिखने वाले को नुकसान न पहुंचाया जाए, मतलब ये कि जो बंदा लिखने वाला है, हज़रत इब्न जरीर तिबरी जो है उन्होंने एक रिवायत बयान की है कि जब ये आयत मुबारक जो ऊपर की आयतें हैं कि भाई कातिब को जब लिखने के लिए बुलाया जाए तो वो इनकार न करे, लिख दिया करे, तो कहते हैं कि अब मामला ये हुआ कि जो लिखने जिनको लिखना आता था ना, सब लिखने वाले नहीं थे, आजकल तो अब हर कोई लिखना जानता है, लेकिन पहले तो इतने सब थे नहीं, कुछ लोगों को आता था कुछ को नहीं आता, तो अब जब मामला होते तो क्या करते, वो जाते भाई मेरा मामला हो रहा है चलना लिखने, या मेरा काम अभी काम चल रहा है मैं थोड़ी देर बाद आऊँगा, नहीं अब भी चल, तो कह रहे यार मेरा थोड़ा काम है या मैं अभी है, तू कुरान तूने कुरान का हुक्म नहीं सुना, कुरान ने कहा कि इनकार नहीं करना चाहिए, लिखने वाले को लिख देना चाहिए, तो अब उसे हैरान पड़ा, पूरा दिन बस लोग इधर से उधर घुमा रहे हैं कि भाई तू मेरे पास भी लिखने चल, वो भी ले जा रहा, तो उसे यानी परेशान करने लगे। इसी तरह गवाहों को परेशान किया जाने लगा कि नहीं तो गवाह बनना, भाई मैं तो अभी वहाँ जाने वाला हूँ, मैं हाजिर नहीं रहूँगा, है ना, या ये कि फ़लाँ जगह तक मैं हाजिर नहीं हो पाऊँगा, तो कहते कोई नहीं बस कुरान का हुक्म है तुझे बनना पड़ेगा, तो ज़बरदस्ती की जाने लगी और सताया जाने लगा। या ये कि गवाह जो बन गए तो कहते हैं अब वो ये कि भाई आओ और गवाही दो, आने जाने का खर्च भी नहीं मिलेगा, तुम्हारी जिम्मेदारी है, कुरान ने कहा तुम पर लाजिम है गवाही देना, तो तुम आओ तुम दो, तुम्हारा फ़र्ज़ है गवाही देना। तो कहते हैं इस तरह सताया मत करो, न लिखने वाले को सताओ और न ही गवाह को, और इसी तरह से लिखने वाला और गवाह जो है वो उन मामलात वालों को न सताए, उन्हें नुकसान न पहुंचाए, वो यूँ के गवाह जो है वो कहते मैं तो गवाही नहीं दूंगा, या उल्टी सीधी गवाही देने पर आ जाए, कहते ऐसा नुकसान भी ना पहुँचाए, इसी तरह लिखने वाला कुछ कम ज़्यादा न लिख दे, तो इस तरह एक दूसरे को नुकसान न पहुँचाए। व इन तफ़ालू फ़ैन्नहु फ़ुसूकुम बिकुम, कहते अगर तुमने ऐसा किया, अगर ऐसा किया उल्टा सीधा धंधा किया, तो कहते हैं कि फिर तो ये तुम्हारी जानिब से नाफ़रमानी होगी, ये तुम्हारी नाफ़रमानी होगी, तुम्हारी जानिब से फिस्क होगा, तुम अल्लाह के नाफ़रमान और गुनहगार हो जाओगे। वत्तकुल्लाह, अब ये सब के लिए हुक्म है, ए मामला करने वालों, लेन देन करने वालों, बै और शरा यानी ख़रीदो फरोख्त करने वालों, कर्ज़ का लेन देन करने वालों, ए लिखने वालों, ए गवाह बनने वालों, सब इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, और अल्लाह तुम्हें सिखा रहा है,
अल्लाह तुम्हें तालीम दे रहा है, तो वल्लाहु बिकुल्लि शयइन अलीम, और अल्लाह हर चीज़ को जानता है, तुम्हारे हर मामलात को जानता है, तो फिर तुम अपने हर काम में अल्लाह तबारक व तआला की के फरामीन की पैरवी करो, अल्लाह तबारक व तआला के फरामीन पर अमल करो, अल्लाह तबारक व तआला से डर कर, अल्लाह तबारक व तआला का खौफ और तक्वा अपने दिल में बसा कर कारोबार भी करो और सारे मामलात करो, तो फिर इंशाअल्लाह दुनिया में भी कामयाबी है, आखिरत में भी कामयाबी है इंशाअल्लाह। अगली जो आयत है 283 वो इंशाअल्लाह आइंदा तफसीर में बयान होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।